बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अकीब उस्मान है एक दफ़ा फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। दोस्तों आज भी मैं आपके लिए एक आसान सा और घरेलू नुस्खा लेकर आया हूँ। ये नुस्खा 3 भाइयों के लिए है, तो आपको आपने थंबनेल देख कर ही आपको पता लग गया होगा ये नुस्खा किस चीज़ के लिए है। ये नुस्खा उन भाइयों के लिए जिनको खराटे ज़्यादा आते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो रात को सोते हैं और उनके साथ जो सोते हैं आसपास जो सो रहे होते हैं उससे तो वो तंग होते हैं उसकी नींद से और उनके खराटों से। तो वो चाहते हैं कि ये परेशानी हल हो जाए और उनको पुरसकीन नींद आए और जो खराटे हैं वो ना आए, ताकि और वो शर्मिंदा कम हो। और अक्सर जो होते हैं किसी के मेहमान के घर चले जाते हैं तो वहाँ सोते हैं तो उनको खराटे आते हैं, तो वो जो है ना खराटे आने की वजह से और जो पास सो रहे होते हैं रिश्तेदार वो तंग आ जाते हैं। तो उस मर्द हज़रात से ये खराटे ज़्यादा आते हैं। वो हैं तो सोते हैं जब रात को तो खराटे लगाते हैं और साथ में हैं बीवी या कोई बात जो बच्चे होते हैं वो तंग आ जाते हैं। तो दोस्तों खराटे आते किस वजह से हैं? खराटे आने की वजूहत ये होती है कि वज़न का बढ़ जाना और वज़न के बढ़ने के साथ साथ गर्दन में चर्बी ज़्यादा बढ़ जाना और गर्दन मोटी हो जाना, जिसकी वजह से जब वो सोता है तो उसको फूड जो है ना खराटे आते हैं। और भी बहुत सी वजूहत है, चीज़ें ऐसी ऐसी चीज़ें का इस्तेमाल करना, चावल बड़ा गोश्त और इन चीज़ों का इस्तेमाल करना जिसकी वजह से रात को उनको खराटे आते हैं। तो उनके लिए ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ और नुस्खा बिल्कुल आसान है। अगर आप ऐसे ही करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके नुस्खे जो है ना इंशाल्लाह खराटे नहीं आएंगे, आपको कुछ नहीं मिल जाएगी। दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हूँ तरीक़ेकार कि आप जो अपने खराटे कैसे ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों खराटे ख़त्म करने के लिए बहुत ही आसान सा तरीका है। आपने क्या करना है कि जिनको खराटे आते हैं वो सोने से पहले आपने क्या करना है, सरसों का तेल ले लें या कोई भी तेल ले लें। आपने वो तेल ले लेना है। तेल लेने के बाद आपने क्या करना है, तेल लेने के बाद आपने क्या करना है कि नाक में उसको अपने उंगलियों पे लगा के ठीक है, उसको अपने नाक में जो असल असल जो वजूहत होती है कि नाक खुश्क होता है, खुश्क होने की वजह से उसको रात को सोने में खराटे आते हैं। तो आपने लगा के उसको अपने नाक के अंदर आपने उसको लगाना है। हल्का हल्का सा आपने उसको तेल लगाकर आपने उसको गीला करना है, मतलब तेल के साथ नाक नाक में और दूसरी नाक में भी आपने ऐसे ही तेल के साथ हल्का सा आपने उसको लगाना है, ताकि रात को सोते वक्त सोने के बाद ये जो है नाक खुश्क रहता है तो उसकी वजह से खराटे आते हैं। और तो तेल के साथ जब ये गीला हो जाएगा तो इसके पराठे काम आएंगे। और दूसरा तरीका जो जिनके जो वजन बढ़ जाता है और उनकी गर्दन गर्दन की जो है चर्बी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उनको रात को सोते वक्त ये खराटे आते हैं। तो आपने क्या करना है कि रात को सोते वक्त सोने के बाद सोने से पहले बल्कि अपना वज़न कम करें और वॉक किया करें और जो वॉक आपने एक्सरसाइज किया करें, ताकि जो है ना आपका वज़न कम हो और गर्दन की जो चर्बी है ये कम हो और आप पुरसकीन नींद सोएं और आप जो है ना पराठे आपको ना तीसरी चीज़ क्या होती है वो उनको आती है ये पराठे जो जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं चावल वगैरह गोश्त वगैरह वो जो खा लेते हैं, जिसकी वजह से ना उनको जो पराठे आते हैं। तो उन्होंने क्या करना है, रात को सोने से पहले काली मिर्च आपने इस्तेमाल करनी है। और जिनको वैसे ही आते हैं पराठे, मतलब वो जैसे वैसे ही आ जाते हैं ना, वो गर्म चीज़ें इस्तेमाल करते हैं ना, उनको वैसे उनको आते हैं। तो वो क्या करना है, आपने हर वक्त खाने के टाइम आपने लाल मिर्च इस्तेमाल करनी है। तो लाल मिर्च से आपका क्या करता है कि आपके जो है ना आपके मुंह के अंदर लुआब को बढ़ाता है और खुराक की जो नाली होती है उसमें ये फ़ायदा पहुँचाता है। और काफ़ी चीज़ें ये कुछ चीज़ों को ये फ़ायदा पहुँचाता है, जिसकी वजह से आपके जो है ना आपको खुराटे आपको नहीं आएंगे। तो दोस्तों इसी तरह से नुस्खे को आपने इस्तेमाल करना है और आपको इंशाल्लाह ताला अगर आपने इस नुस्खे को ऐसे इस्तेमाल किया तो आपको जो खुराटे आप
आपको सराहते नहीं आएंगे और आप उठ करके नींद सोएंगे और आपके आस पास वाले जो सो रहे होंगे वो भी परेशान नहीं होंगे, आप भी परेशान नहीं होंगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये नुस्खा पसंद आया होगा और आप अपने इस तरह से इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे। मैं मिलता हूँ आपको आने वाले न्यू नुस्खे के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।